तुमने कभी सोचा कि जब हम अपनी उंगलियों को मटकाते हैं तो ये टक टक जैसी आवाज क्यों आती है? चलो बताता हूँ। क्योंकि हमारी हड्डियों के बीच में जॉइंट्स होते हैं और इनमें सिनोविले नाम का लिक्विड भरा होता है। ये लिक्विड हमारी हड्डियों में ग्रीस की तरह काम करता है, जिससे जॉइंट्स में चिकनाहट बनी रहती है। तो जब हम अपनी उंगलियों को मटकाते हैं तो इस लिक्विड में खिंचाव के कारण बबल्स बनते हैं और प्रेशर से ये ब्रस्ट हो जाते हैं तो टक टक जैसी आवाज आने लगती है। कुछ लोग बोलते हैं कि ज्यादा हड्डियां मटकाने से हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, पर एक रिसर्च से पता चला है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए फैक्ट एक्टिविटी को सब्सक्राइब करें।